दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आशा करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और अच्छे होंगे। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए, जैसे कि आपको सूखी खांसी हो जाती है, उसके लिए ये सिरप आती है। इसका नाम है कोरेक्स डीएक्स। इसमें जो होता है दोस्तों, डेक्सोमेथासोन और हाइड्रोक्लोराइड और क्लोरफेनालामाइन होता है। ये मोस्टली तब जाते हैं जैसे कि आपको कफ नहीं आ रहा है और सूखी खांसी हो रही है। और इसी दोस्तों ये अल्कोहल फ्री होती है और कोडेन फ्री भी होती है। ये दोस्तों काफ़ी सस्ती भी होती है, जैसे कि इसकी प्राइस 155 होती है और ये फाइज़र कंपनी की होती है। ये दोस्तों इसकी जो डोज़ होती है, जैसे कि 17 साल प्लस के हो जाते हैं तो इसकी डोज़ 5-5 ml सुबह शाम होती है और ये काफ़ी अच्छा काम करती है। धन्यवाद दोस्तों।